लोग जा रहे हैं कहाँ, कृष्णा वाटरफॉल है बोलते हैं, वहाँ पे जाने का सोच रहे हैं अभी भाई के साथ। यहाँ से ब्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ, भाई भी अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रहा है। बहुत दिन के बाद ब्लॉग शूट कर रहा हूँ मैं, तो चलते हैं अभी भाई के साथ। ये रहा अपना भाई। चल ठीक है भाई, चलते हैं अभी अपन लोग गाइस। कैमरा एंगल ठीक कर लेता हूँ पहले मैं। ये अपन लोग निकल रहे हैं यहाँ से अकरम साइड से, अपन लोग जा रहे हैं अभी। ब्लॉग इसलिए नहीं बना पा रहा हूँ, टाइम ही नहीं मिल पाता मेरे को कि ब्लॉग बनाऊँ, इधर उधर जाने का टाइम ही नहीं मिल पाता है मेरे को। अभी टाइम मिला है तो अपन लोग जा रहे हैं अभी। कॉपीराइट आ जाएगा गाना मत गा। तो यार चलते हैं अभी। तो एक बार गया था गाइस मैं, उसके बाद तो गया नहीं हूँ। अभी जाके देखते हैं, अभी शाम हो जाएगा गाइस अपन लोग को। आज निकले अपन लेट से। गाड़ी पंचर वंचर हो गया क्या लगता मेरे को। वैसे ही जब रोड जैसे ऐसे हिलता है ना गाड़ी तो लगता है गाड़ी पंचर हो गया, लेकिन पंचर नहीं होता है। बहुत बार हुआ ऐसा मेरे साथ। क्या हो गया? कुछ नहीं हुआ यार, वो रुके हैं। कुछ पता तो रुकता गाइस, ऐसा नहीं है। वो रुके हैं बस वहाँ पे बात करने के लिए। मस्ती के चक्कर में गिर ना जाऊँ मैं, यही सोच रहा हूँ गाइस। अरे और बार बार फोन में स्टक हो जा रहा है हाथ। चलो क्या चल रहा है भाई? आग दिखा रहा है यार। ध्यान दो भाई, अपन लोग दूसरे एरिया में अभी। एक पास आस पास से कहीं मुड़ते हैं, भूल भी गया मैं। हाँ इधर ही है ना, देख पा रहे हो अपना? नहीं इधर से शायद है कि है। तो गाइस पूछ लेंगे ना दिक्कत क्या है, गलत घुस जाएंगे तो, है ना। तो यार आज होगा तगड़ा वाला ऑफरो, थोड़ा दूर तक, उसके बाद बंद हो जाएगा। हाँ हाँ याद आ रहा है मेरे को, बहुत दिन के बाद आ रहा हूँ ना तो समझ नहीं आ रहा है मेरे को। लेकिन यही जगह है, वही लग रहा है मेरे को। जैसे तो पानी जा रहा होगा। बाइक तो गया है गाइस इधर, ऐसा नहीं है बाइक नहीं गया है, बाइक गया है ना। हाँ बाइक गया है। तो दिन को आना था ना मुन्ना, दिन को आने से क्या ठीक रहता गाइस। थोड़ा भी शाम हो रहा है ना, पहाड़ी एरिया, इधर पहाड़ है पूरा, तो पूरा कवर कर दे रहा है धूप को इधर। अभी तो सही जगह जा रहे हैं अपन लोग, लेकिन अभी आज कोई है या नहीं पता नहीं, लेकिन जा तो अपन सही जगह रहे हैं गाइस। मतलब बंदे गए हैं इधर, है ना। तो बाइक यहीं तक जाती है गाइस, देख पा रहे हो पानी। हाँ बस तो यहाँ से अपन को गाड़ी छोड़ के जाना पड़ेगा दोस्त। बहुत घना जंगल है दोस्त, ये पावर है। हेलमेट भी रखा हूँ गाइस साथ में, कोई लेके चलेगा तो दिक्कत हो जाएगा। वो देख रहे हो न्यू ब्लॉगर कैसे बना रहे हैं ब्लॉग। तो नदी के साथ जाना है तो गाइस अपन लोग नदी के साथ जाएंगे ऊपर। तो यार हेलमेट नहीं रखना था मेरे को यार हाथ में। तो भाई यहाँ मछली पकड़ते हैं गाइस, देख पा रहे हो। अरे बाबा भागो, तो गलत जा रहा था, किधर जाना है अपन? हाँ तभी तो नदी के सहारे पहुंच जाएंगे दोस्त। तो यार मछली बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ से, गलत घुस गया। ओह शिट, अभी अपन पहुंच गए हैं और यहाँ पे पूरा बाल खराब हो गया गाइस, हेलमेट लगा के पूरा ऑयल ऑयल। ये रहा ब्लॉगर। चलना दोस्त, ऊपर जाना है, अभी बहुत टाइम है। ये देख पा रहे हो इसका ट्राइपॉड भाई के पीछे 50 रुपया रखा है। भाई 50 रुपया बचा के रखा, देख रहे वीडियो शूट कैसे कर रहा है वो। अभी वहाँ चल के आएगा, देखना वो। जाना है ऊपर, भाई का ट्राइपॉड मैं पकड़ा हूँ, वीडियो शूट कर रहा है। पानी तो और हो।
ब्लॉगर देखो गाइस कहाँ ब्लॉग कर रहा है। मेरा तो हालत ख़राब हो गया गाइस, थक गया मैं। ये है शूटर वाटर का स्लोमो ले रहा है गाइस ये। वाह वेरी गुड, लगे रहो। ये देखो गाइस ब्लॉगर ओ भाई पानी का शॉट ले रहा है गाइस ये। अपन लोग इधर से आए हैं, अपन अभी अपन को जाना भी है इधर। देखो ब्लॉगर का फ़ोन वहाँ पे रखा हुआ है वो आया उधर से निकल के तो भाई ये आता है अपना हेलमेट, ये बैठा हूँ मैं। मुन्ना, ए मुन्ना वापस चले जाएंगे ऊपर, इसको और ऊपर जाना है। चल फिर चलते हैं गाइस, चलो चलते हैं अब। तो गाइस सामने पत्थर, यहाँ पत्थर देख पा रहे हो, पानी। फंस गया मैं, किधर से जाऊँ, जाना पड़ेगा शूज। नहीं यार गाइस हम लोग जंप करेंगे यहाँ से अब। 1 2 एंड 3। ओह भाई अभी आया हूँ मैं ऊपर, थक गया गाइस, चढ़े जा रहा हूँ मैं। ये है झरना, अभी ऊपर और है गाइस, देख पर ऊपर चढ़ना है। तो गाइस मैं अभी ऊपर चढ़ा, भाई तो चढ़ ही नहीं रहा है, वहाँ पे है वो बैठा हुआ है। ये देख पा रहे हो कहाँ पे हूँ मैं अभी। गिरा तो हड्डी पसली भी नहीं बचेगा मेरा। इधर से पानी आ रहा है गाइस, ये देखो। तो अभी नीचे उतर सकता हूँ, लग रहा है मेरे को नीचे ही उतरना है। तो गाइस अभी अपन लोग निकल रहे हैं यार। मेरा तो बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो गया था, जब चाबी मैं देखा गाड़ी में छोड़ के ऊपर चला गया था। हालत ख़राब हो गया, तुरंत भाग के नीचे आया। आने का वीडियो तो बना नहीं पाया। तो गाइस अभी अपन लोग यहाँ से निकल रहे हैं, तो निकलते हैं अभी यहाँ से जल्दी। तो गाइस अभी अपन लोग निकल गए वहाँ झरना से, अभी अपन लोग जा रहे हैं घर। बहुत ज़्यादा थक गया गाइस, पूरा पसीना से भीग गया हूँ मैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ ऐसी एक नेक्स्ट ब्लॉग में गाइस, तब तक के लिए बाय।